मध्य प्रदेश के दतिया जिले में रतनगढ़ मंदिर में हुई भगदड़ में 100 से ज्यादा लोगों की हुई मौत। घायलों की संख्या भी 100 से पार। मंदिर में नवरात्रि महोत्सव के लिए कल बड़ी संख्या में श्रद्धालु इकट्ठा हुए थे। एक पुल के टूटने की अफवाह फैलने से मची थी भगदड़। राज्य सरकार ने मरने वालों के परिजनों और घायलों के लिए मुआवजे की घोषणा। मृतकों के परिजनों के लिए 1.5 लाख रुपए की मुआवजा राशि, गंभीर रूप से घायलों के लिए 50,000 रुपए और मामूली रूप से घायलों के लिए 25,000 रुपए की राहत राशि की घोषणा। कांग्रेस ने दतिया में हुए हादसे पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से इस्तीफे की मांग की है। कांग्रेस के मीडिया प्रमुख अजय माकन ने आरोप लगाते हुए कहा कि यह घटना मध्य प्रदेश सरकार की लापरवाही का नतीजा है। ओडिशा और आंध्र प्रदेश में आए चक्रवाती तूफान फैलिन की तीव्रता कमजोर पड़ने के बाद तूफान से लोगों के घर-बार और फसलों को व्यापक नुकसान पहुंचा है। चक्रवात फैलिन के कारण झारखंड के कई हिस्सों में भारी बारिश के साथ तेज हवाएं चल रही हैं। खबरों के मुताबिक कई मकानों को नुकसान पहुंचा है। कई स्थानों पर पेड़ और बिजली के खंभों के गिर जाने से कई जिलों में बिजली आपूर्ति ठप हो गई है। सड़कों पर पानी भरने से यातायात हो रहा है बाधित। भारत और अमेरिका इस बात पर सहमत हो गए हैं कि बेहतर आर्थिक नीतियां, ढांचागत सुधार और बेहतर मितव्ययी ढांचा आर्थिक समृद्धि को बढ़ाने में मददगार होंगे। दोनों देशों ने द्विपक्षीय आर्थिक संबंधों की समीक्षा भी की। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने अपने अमेरिकी समकक्ष जैक लीयू से बातचीत की। सितंबर 2013 में थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित मुद्रास्फीति बढ़कर 6.46% पर पहुंची। अगस्त में यह 6.1% पर थी। शेयर बाजार में देखी गई गिरावट। आज के शुरुआती कारोबार में सेंसेक्स 31 अंक की गिरावट के साथ 20,498 अंक पर आया। इसी प्रकार नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 13 अंक की गिरावट के साथ 6,083 अंक पर पहुंचा। अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में आज डॉलर की तुलना में रुपया 15 पैसे कमजोर होकर 61 रुपए 22 पैसे प्रति डॉलर पर आ गया। पिछले कारोबारी सत्र के दौरान डॉलर की तुलना में रुपया 32 पैसे के सुधार के साथ 2 माह के उच्चतम स्तर 61 रुपए 7 पैसे प्रति डॉलर पर बंद हुआ था। अमेरिकी संसद के पास कर्ज की सीमा बढ़ाने के लिए अब 5 दिन से भी कम का समय बचा है। यदि अमेरिका कर्ज की सीमा बढ़ाने में विफल रहता है तो वह अपनी वित्तीय प्रतिबद्धताओं से चूक सकता है। वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि अमेरिका इस समय बेहद खतरनाक स्थिति की ओर बढ़ रहा है। मॉस्को पुलिस ने 380 से ज्यादा लोगों को जातीय दंगों में शामिल होने के आरोप में किया गिरफ्तार। ये लोग एक अप्रवासी द्वारा एक 25 वर्षीय रूसी नागरिक येगोर शहरबाकाव की हत्या में शामिल होने का आरोप लगाते हुए दंगे भड़का रहे थे। रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति के मुताबिक उत्तर पश्चिमी सीरिया में हथियारबंद लड़ाकों ने उसके 6 कार्यकर्ताओं और रेड क्रिसेंट के एक कार्यकर्ता का अपहरण कर लिया है।